देखो अक्षु लाया है एक गन, बहुत ही प्यारी, जो है बहुत ही अच्छी गन है। इसमें 4 बॉल दी गई हैं, रेड, येलो, ब्लू, ग्रीन। और अब अक्षु कर रहा है इसकी अनबॉक्सिंग। देखो अक्षु लाया है एक गन, बहुत ही प्यारी, जो है बहुत ही अच्छी गन है। इसमें 4 बॉल दी गई हैं, रेड, येलो, ब्लू, ग्रीन। और अब अक्षु कर रहा है इसकी अनबॉक्सिंग।